दोस्तों, ये गरीब बिल्ला अपने बेटे के लिए एक बर्गर की कार बनाता है। तभी अमीर डॉगी और उसका बेटा उनका मजाक उड़ाते हुए उनकी कार को तोड़ देते हैं। तभी बिल्ला का बेटा रोने लगता है। बाद में बिल्ला भागता हुआ खेतों में चला जाता है और स्ट्रॉबेरी के फलों को साइकिल पर लाकर बेचने लगता है और फलों को बेचकर बहुत सारे पैसे कमा लेता है और बिल्ला अपने लिए एक कार खरीद लेते हैं। और फिर बाद में कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने से पहले अगर आप भी अपने पापा से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों, फिर बिल्ला डॉगी की कार को तोड़ देते हैं। डॉगी रोने लगते हैं